हेलो दोस्तों, मैं जीता पढ़ने एक घर पे स्नैक को रेस्क्यू करने के लिए आई हूँ। अभी 5 मिनट पहले ही सूर्या विहार राजकृष्ण नगर रूट से कॉल आया है रेस्क्यू के लिए। आइए देखते हैं कौन सा सांप है। ये देखिए, मैंने स्नैक को कैच कर लिया है और ये है रेड स्नैक एल्बिनो। काफी हेल्दी है। अपने बिलासपुर में इसको अपनी टीम ने सबसे ज्यादा मैक्सिमम 11 पेट तक का रेस्क्यू किया हुआ है। ये अपने यहाँ का सबसे फ्रेंडली और सबसे सुंदर सांप है। जाने को तैयार ही नहीं होगा। जमीन में रख की तरह तो उसको मिल जाएगा। चल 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 निकल जा। थैंक यू सो मच गाइस। छोड़ो नीचे, छोड़ो, छोड़ दो नीचे, छोड़ दो, छोड़ो छोड़ो नीचे। गुदगुदा